हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम दिखाएंगे मौसम का वीडियो। जैसा कि मौसम बदल रहा है और देखिए हम लोग के यहाँ बहुत ही तेज़ बारिश हो रही है। ये मेरी भतीजी है, बारिश का एंजॉय कर रही है बारिश में। और ये मैं हूँ दोस्तों, आज मैं भी थोड़ा सा बारिश में एंजॉय की हूँ। और ये देखो, ये मेरी बेबी है, ये कितने ध्यान से देख रही है बारिश को। सो देखिए दोस्तों, देखिए यहाँ पे बारिश हो रही है और ये मेरी बेबी एकदम ध्यान से देख रही है।